हेलो, वेलकम टू रेडॉन वेब टीवी। आज हम आपको साउंड टेस्ट दे रहे हैं जनाब F&D का T300X F&D कंपनी का बहुत ही मशहूर और मारूफ मॉडल है। इसका साउंड टेस्ट आप कीजिए और 8 इंच के सबवूफर के साथ है और ड्यूल स्पीकर क्वाड बार भी इसको हम कह सकते हैं, बार भी बन जाता है और फ्यूजन लाइट्स के साथ इसका साउंड टेस्ट कीजिए और इन्जॉय कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।